कफ सिरप की वजह से मौत के आंकड़ों में भी इजाफा हो रहा है। मध्य प्रदेश के बैतूल में 2 और बच्चों की मौत हो गई। इस बीच राज्य सरकार ने ड्रग कंट्रोलर दिनेश मौर्य को हटा दिया है। देखिए, नाराजगी जाहिर की है। सरकार को ऑब्जेक्शन उठाना चाहिए, जहां दवाई बन रही वहां जाना चाहिए, जांच पड़ताल करना चाहिए कैसे हो गया सब। बच्चों की, मासूम बच्चों की जान तो गई है ना यहाँ पे। इतने बच्चों की जानें गई हैं तो पता तो चलना चाहिए कि किस वजह से गई है। दवाइयाँ क्या दिक्कत थी, प्रॉब्लम। DEG मीन्स डाई इथिलीन ग्लाइकोल प्लस एक और कंपोनेंट है इथिलीन ग्लाइकोल। दोनों कंपोनेंट पाए गए हैं जो अभी कब से रिसेंटली जहां से बच्चों की डेथ्स हुई हैं। तो ये 2 साल से बच्चे के लिए तो हानिकारक है ही, अडल्ट्स के लिए भी हानिकारक है, इन्फेंट्स के लिए भी हानिकारक है, एडोलेसेंट्स के लिए भी हानिकारक है, इवन ओल्ड एज वालों के लिए भी हानिकारक है। कफ सिरप खतरे का सबब बन चुका है। अब बड़े एक्शन की जरूरत है। टीम न्यूज़ नेशन। जहां भक्ति है हर शब्द में, कथाओं में छुपे हैं दिव्य रहस्य और ज्योतिष देता है जीवन को दिशा। धर्म से जुड़ी हर बातों को जानने के लिए हमारे चैनल स्तुति को सब्सक्राइब करें। चैनल पर जाने के लिए इस लिंक पर क्लिक करें।